अमेजिंग फैक्ट अबाउट नेचर। नंबर 1, अंतरिक्ष में मेटल खुद ब खुद जुड़ जाते हैं, वहाँ किसी तरह की हीट देने की आवश्यकता नहीं होती। नंबर 2, पेंगुइन के लुप्त प्रजाति की ऊंचाई लगभग 7 फीट तक हुआ करती थी। नंबर 3, आइसलैंड मात्र एक ऐसा देश है जहाँ एक भी मच्छर नहीं पाए जाते। नंबर 4, कंगारू कभी उल्टा नहीं चल सकता। नंबर 5, कुत्तों में 13 तरह के ब्लड ग्रुप पाए जाते हैं। नंबर 6, गाय की दूध निकालते समय गाय को अगर गाना सुनाया जाए तो गाय ज्यादा दूध देती है। नंबर 7, सभी जानवरों में गेंडा एक ऐसा जानवर है जो कभी आग से नहीं डरता। नंबर 8, विटामिन B12 के कारण बारिश की बूंदों में खुशबू आती है। नंबर 9, ओ टाइप ब्लड ग्रुप को मच्छर ज्यादा पसंद करते हैं। नंबर 10, सबसे तेजी से बढ़ने वाले पौधों में बैम्बू को जाना जाता है। ये 24 घंटे में 121 सेंटीमीटर तक बढ़ सकते हैं। कभी कभी तो ये 1 घंटे में 1 मीटर तक बढ़ सकते हैं। आप भी एक चीज बहुत तेजी से कर सकते हैं, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।